राधा जी हंस से विवाह करने का निर्णय लेती हैं। ये सुन सभी संकोच में पड़ जाते हैं कि राधा ऐसा क्यों कर रही है। राधा जी श्री कृष्ण से पूछती हैं, क्या उनको भी राधा का निर्णय गलत लगता है? तो श्री कृष्ण बोलते हैं, मेरी राधा जो भी निर्णय लिया है वह मेरे और संसार के हित में ही होगा। राधा रानी के विवाह के लिए श्री कृष्ण स्वयं उनका श्रृंगार करते हैं। राधा जी की आंखों से आंसू बहते रहते हैं। श्री कृष्ण राधा जी को दरबार लेकर आते हैं। राधा जी हंस से बोलती हैं कि मैंने इस विवाह के लिए इसीलिए हाँ कहा क्योंकि तुमने उसके बदले में मुझे द्वारिका वासियों को छोड़ने का वचन दिया। राधा जी विवाह से पूर्व हंस से प्रश्न करती हैं कि क्या वह सत्य में प्रेम करता है या एक अभिमानी की हठ मात्र है। तो हंस बोलता है कि उसे अपना प्रेम सिद्ध करने का एक मौका दिया जाए। तो राधा रानी बोलती है, सिद्ध करो अपना प्रेम मुझे मेरे भार जितने स्वर्ण से तौल कर दिखाओ। यह सुन हंस तराजू मंगाकर उसमें एक तरफ स्वर्ण से पूरा भर देता है। राधा रानी उसमें अपने एक हाथ रखती हैं। वह स्वर्ण राधा जी के एक हाथ के भार जितना भी नहीं हो पाता। दोस्तों कमेंट में राधे राधे जरूर लिखें। राधा जी हंस से विवाह करने का निर्णय लेती हैं। ये सुन सभी संकोच में पड़ जाते हैं कि राधा ऐसा क्यों कर रही है। राधा जी श्री कृष्ण से पूछती हैं, क्या उनको भी राधा का निर्णय गलत लगता है? तो श्री कृष्ण बोलते हैं, मेरी राधा जो भी निर्णय लिया है वह मेरे और संसार के हित में ही होगा। राधा रानी के विवाह के लिए श्री कृष्ण स्वयं उनका श्रृंगार करते हैं। राधा जी की आंखों से आंसू बहते रहते हैं। श्री कृष्ण राधा जी को दरबार लेकर आते हैं। राधा जी हंस से बोलती हैं कि मैंने इस विवाह के लिए इसीलिए हाँ कहा क्योंकि तुमने उसके बदले में मुझे द्वारिका वासियों को छोड़ने का वचन दिया। राधा जी विवाह से पूर्व हंस से प्रश्न करती हैं कि क्या वह सत्य में प्रेम करता है या एक अभिमानी की हठ मात्र है। तो हंस बोलता है कि उसे अपना प्रेम सिद्ध करने का एक मौका दिया जाए। तो राधा रानी बोलती है, सिद्ध करो अपना प्रेम मुझे मेरे भार जितने स्वर्ण से तौल कर दिखाओ। यह सुन हंस तराजू मंगाकर उसमें एक तरफ स्वर्ण से पूरा भर देता है। राधा रानी उसमें अपने एक हाथ रखती हैं। वह स्वर्ण राधा जी के एक हाथ के भार जितना भी नहीं हो पाता। दोस्तों कमेंट में राधे राधे जरूर लिखें।